वैद्यनाथ चंद्रामृत रस। दोस्तों इसके बहुत अद्भुत फायदे हैं। ये खांसी, जुकाम, बुखार, गले की खराश, सर्दी, जुकाम, श्वास रोग संबंधी समस्या में ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। जिन लोगों को सांस दमा अस्थमा की समस्या है वो इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों इसके बहुत अद्भुत फायदे हैं। इस टेबलेट का सेवन कैसे करना है, आपको एक गोली सुबह और एक गोली शाम को गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करना है। बहुत अद्भुत